بسم الله الرحمن الرحيم میں اہلِ بیت کو ماننے والے اور حسنین کریمین کی سنت پر چلنے والوں کو نواز شریف صاحب کا شہباز شریف صاحب کا اور اپنی طرف سے سلام پیش کرتی ہوں اور آپ کے جو پیارے آپ سے چھن گئے ہیں جن کی لاشیں آپ سامنے رکھ کے بیٹھے ہیں میں آپ کے اوپر جو قیامت ٹوٹی ہے اس پر میں آپ سے اپنی جماعت کی طرف سے میاں صاحب کی طرف سے ہم سب کی طرف سے میں دلی تعزیت کرتی ہوں ابھی جب میں یہ اسٹیج پر آپ کے بزرگوں کے ساتھ بیٹھی تھی پانچ دن سے ہم سب یہ ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں آپ کی تکلیف کا احساس ہے ہمیں مجھے یہ بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ آج میں اپنی بات کہاں سے شروع کروں اور کن الفاظ میں اپنے دکھ کو اپنے غم کو بیان کروں کیونکہ جس پر گزرتی ہے وہی جانتا ہے ہم جتنا بھی یہ کہہ دیں کہ ہم آپ کے ساتھ غم میں شریک ہیں ہم شریک ہیں پوری قوم آپ کے ساتھ آپ کے غم میں شریک ہے لیکن مجھے اس بات کا احساس ہے کہ جو آپ پر گزر رہی ہے جو یہ لاشیں رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں ہم آپ کی تکلیف کا آپ کے غم کا اور آپ پر جو مصیبت ٹوٹی ہے ہم اس کا احساس نہیں کر سکتے ابھی میں اس سٹیج پر جب بیٹھی تھی آپ کے علماء کرام کے ساتھ تو مجھے انہوں نے وہ تصاویر دکھانے کی کوشش کی کس طرح ان غریب کان کنوں کا کے گلے کاٹے گئے مجھ سے وہ تصویر نہیں دیکھی گئی اور آپ لوگوں میں سے سب لوگ جو ہیں جو یہ تابوت جن کے اندر رکھے ہوئے ہیں اس کی بیٹی چھوٹی سی میں نے پڑھا بھی سنا بھی کہ یہ بچی ٹی وی پر کہہ رہی تھی کہ جب تک آپ نہیں آئیں گے کسی بے حس کو پکار رہی تھی کہ جب تک آپ نہیں آئیں گے اب میں اپنے والد کو نہیں دفناؤں گی مجھے یہ بھی پتا چلا کہ انہی میں سے ایک تابوت میں اس بچے کی اس طالب علم کی میت بھی ہے جس کو ایک مہینے کی اپنے کالج سے چھٹی تھی اور وہ اپنی فیس جمع کرنے کے لیے وہ کان میں کام کرنے گیا تھا اور مجھے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ ان میتوں میں سے ایک میت اس کی بھی ہے کہ جس کے شہید ہونے کے بعد سے اب اس کے خاندان کے اندر کوئی مرد نہیں بچا دفنانے والا بھی کوئی نہیں ہے آج اور مجھے یہ بھی پتہ چلا کہ یہ جو میری ہزارہ برادری میرے سامنے بیٹھی ہے ان کو 2 کلومیٹر کے ریڈیس تک محدود کر دی گیا ان کی زندگیوں کو یہ اپنا روزگار نہیں کما سکتے ان کو اپنا روزگار کمانے کی آزادی نہیں ہے ان کو اپنے کالج میں اسکول میں آزادانہ نقل و حمل کرنے کی آزادی نہیں ہے اور 2000 سے زائد شہداء ہیں خدارا میں میرے پاس الفاظ نہیں ہیں میں پھر بھی آپ سب کو سلام پیش کرتی ہوں کہ 2000 سے زائد آپ کے شہداء ہیں ہر شخص جو یہاں پر بیٹھا ہے میرا بھائی وہاں پر میری بہنیں اور میری مائیں ہیں بیٹیاں ہیں یہاں پر میرے بزرگ میرے بھائی میرے بچے بیٹھے ہیں آپ سب میں ہر شخص ایک دکھ کی ایک درد کی داستان ہے مجھے احساس ہے اس چیز کا اور مجھے اس بات کا بھی افسوس ہے کہ آپ کسی بے حس شخص کو پکار رہے ہیں اور اس کے پاس یہاں آنے کا وقت نہیں ہے
मैं आज सारे सियासी इख्तलाफात भुलाकर ये कहना चाहती हूँ कि खुदारा आओ, रियासत का काम है अपने लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देना, और स्पेशली उन लोगों को, ख़ास तौर पर उन लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देना जो अंडर अटैक हैं, जो ज़्यादा वल्नरेबल हैं, जो जिनकी हिफाजत आपकी ज़िम्मेदारी है, जिनका तहफ़्फ़ुज़ रियासत की ज़िम्मेदारी है। कहते हैं ना कि रियासत माँ की तरह होती है, मुझे एहसास है इस चीज़ का कि इस माँ ने आपका हक अदा नहीं किया, और अगर आप अपनी ज़िम्मेदारी में फ़ेल हुए, अगर आप अपनी ज़िम्मेदारी में नाकाम हैं और ये हादसा फिर से पेश आ गया है, तो आप हिम्मत करें और चल कर आएँ और इनकी दादरसी करें। मैं इमरान ख़ान साहब को ये कहना चाहती हूँ कि ये लाशें रख के आपके मुंतज़र हैं, आप अपने, क्या ये इनकी जो तकालीफ हैं, इनकी जो लाशें हैं, उससे क्या आपकी ईगो बढ़ी? और फिर आप ये कहते हैं कि इस पर सियासत न की जाए। हम बिल्कुल इस पर सियासत नहीं करते, लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि आपकी नाकामी और आपकी बेहिसी को आप सियासत सियासत कहकर टाल देंगे, तो ये हम होने नहीं देंगे। गुड, ये हम होने नहीं देंगे। आपको यहाँ आना पड़ेगा, इनके सरों पर हाथ रखना पड़ेगा, ताकि ये जो 5-6 दिन से खुले आसमान के नीचे मनफी दर्जा हरारत में, सुना है रात को यहाँ पर -8 हो जाता है, उसमें अगर ये अपनी लाशें सामने रख के बैठे हैं, ये आपसे कोई बड़ी चीज़ नहीं मांग रहे, ये आपसे ये नहीं कह रहे कि हमें कोई बहुत बड़ी चीज़ दे दो, वो सिर्फ आपसे ये कह रहे कि आओ हमसे बात करो, हमारे सर पे हाथ रखो ताकि हम अपनी लाशें दफनाएं। तो आपकी ईगो आपकी इन लाशों से बड़ी हो गई है? मैं ये सवाल पूछने में आज हजारा बरादरी का नुमाइंदा बनकर मैं ये सवाल पूछने में आज हक बजाने हूँ आपसे। ये आप तनकीद के डर से नहीं आ रहे, और अगर आप तनकीद के डर से नहीं आ रहे तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर आए तनकीद सुन लें थोड़ी देर, लेकिन आपका फ़र्ज़ है कि आप अपने लोगों के गम में शामिल हों, आप उनके सर पे हाथ रखें, आप उनका दर्द बांटें, आप उनका दुख बांटें। और उन्होंने मुझे कहा है अभी पीछे स्टेज पर कि 100 दिन भी बैठना पड़े तो जब तक ये नहीं आएंगे हम अपनी लाशें नहीं दफनाएंगे। खुदा के वास्ते मखलूक़ खुदा पर रहम करो, बहुत अफसोस की बात है, बहुत अफसोस की बात है कि जो अरबाब इख्तियार है, जो इस वक्त इक्तदार की कुर्सी पर बैठा है, उसकी बेहिसी पर अफसोस है, सद अफसोस है। मैं एक दफा फिर, मुझे नहीं पता मैं आपको क्या दे सकती हूँ, क्योंकि मेरी जमात ना इस वक्त इक्तदार में है, ना शायद मैं इस वक्त आपके लिए, सवाए आपके लिए आवाज़ उठाने के मैं कुछ कर सकती हूँ, लेकिन हाँ, क्योंकि मैं एक माँ हूँ, बेटी हूँ, मुझे एहसास है आपकी तकलीफ़ का, एक बहन हूँ, मुझे एहसास है आपकी तकलीफ़ का। और मैं इमरान ख़ान साहब को भी कहती हूँ कि आप एक बाप भी हैं, वालिद हैं, बहनों के भाई भी हैं, और आपकी फैमिली भी है, आप अपने बच्चों को सामने रखकर, अल्लाह ताला आपके बच्चों को सलामत रखे, लेकिन आप अपने बच्चों को सामने रखकर ज़रा इस एहसास को, अपने इनकी तकलीफ़ को अपने ऊपर तारी करने का ज़रा थोड़ी सी कोशिश करें, ताकि आपको एहसास हो इनकी तकलीफ़ का। अल्लाह ताला आपको सब्र दे, मैं आपके हौसले और सब्र को सलाम करती हूँ कि 2,500 शहदा की कुर्बानी के बावजूद आपने सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा, और आप वो कौम हैं जिसमें, आप वो बरादरी हैं, आप हमारे वो भाई और बहनें और बुज़ुर्ग हैं जिन्होंने इस मुल्क की खिदमत की है, इस मुल्क की मिट्टी को से वफा की है, इस मुल्क की धरती को अपनी माँ समझा है,
और आपके प्रोफेशनल्स ने, आपने इस मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए, उसकी तरक्की में आपने मेहनत की है, अपना किरदार अदा किया है। अब रियासत की बारी है कि वो अपना हक अदा करे और आपके जख्मों पर आकर मरहम रखे। और अगर ये हुक्मरान यहां पर नहीं आता तो वो सुन ले, फिर ये कौम उसको अब इस्लामाबाद में इस कुश्ती पर बैठने की इजाजत नहीं देगी। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। और मैं ये चाहती हूँ कि आपकी जो खवातीन हैं, मैं उनके पास जाके ताज़ियत करना चाहती हूँ, तो कोई हजरत अगर मुझे वहाँ पर प्लीज़ ले जाए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी दिली दुआएं, मेरी हमदर्दियाँ आपके साथ हैं। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह ताला आपको सब्र दे। अल्लाह ताला आपके शहीदों के दर्जात बुलंद करे। और अल्लाह ताला आपकी जिंदगियों में, इनके जाने की वजह से आपकी जिंदगियों में आने वाली मुश्किलात में अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाए। हमसे जो हो सकेगा, मेरा आपकी बेटी हूँ मैं, आपकी बहन हूँ मैं, मेरा आपसे वादा है कि इंशाअल्लाह ताला वो मैं जरूर करूँगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।